हर सुबह एक नीला पक्षी बूढ़े आदमी की खिड़की पर आकर गाना गाता था। एक दिन बूढ़े ने कहा, काश मैं भी तुम्हारी तरह उड़ पाता। अगले दिन पक्षी नहीं आया, बस एक नीला पंख खिड़की पर पड़ा था। जैसे ही उसने पंख को छुआ, उसकी झुर्रियां गायब हो गईं और उसकी पीठ से पंख निकल आए। वो आसमान में उड़ने लगा, हंसते हुए सूरज की तरफ। उस दिन के बाद वो नीला पक्षी कभी नहीं दिखा। अब हर सुबह लोग आसमान में एक आदमी की परछाई उड़ती देखते हैं। लाइक और सब्सक्राइब जरूर करना।